الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم حاضرین آج انشاءاللہ سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے کا پروگرام نمبر دو ہوگا نمبر ٹو جو ہم سیرت الانبیاء علیہ السلام کا سلسلہ جو شروع کیا ہوا ہے اس میں اور اہم بات یہ ہے کہ جو ہم سارے انبیاء کے قصے پڑھ رہے ہیں تو ہم نے بالکل شروع میں یہ آیت پڑھی تھی کہ اولئک الذین ھدی اللہ فبہداہ مقتدہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت عطا فرمائی تھی جن کی رہنمائی اللہ نے فرمائی تھی تو تم انہی کی ہدایت کی اقتداء کرو تم ان کی پیروی اختیار کرو جو ہدایت جس طرح وہ چلے ہیں جو ہدایت اللہ نے انہیں دی تھی تم اس کی پیروی اختیار کرو تو بیسک پرنسپلز میں اصولوں میں انبیاء میں کوئی فرق نہیں ہے انبیاء سب کے سب ایک ہی دین پہ آئے تھے ٹھیک ہے اپنے وقت کے لحاظ سے چھوٹا موٹا قوانین کے کچھ فرق ہیں لیکن بنیادی طور پہ سب کے سب مسلم اسلام پہ چلنے والے اللہ کے پسندیدہ ترین بندے ہیں تو ہمیں بھی انبیاء کے طریقے پر ہی چلنا ہے ٹھیک ہے بیسک پرنسپلز بنیادی اصول ایک ہی ہیں اور یہی ہماری نیت ہے کہ وہ ہمارے انبیاء ہمارے رول ماڈلز ہیں وہ ہمارے اصل قائد ہیں ہمارے اصل آئیڈیلز ہیں یعنی جن کی زندگیاں مثالی ہیں تو اس لیے ہم یہ ہمارا اہم ترین بنیادی مقصد ہے کہ ہم نے ان یہ قصے صرف کہانیاں سننے کے لیے نہیں سننے ہیں بلکہ ان کے طریقے پہ چلنے کی نیت سے سننے ہیں ٹھیک ہے تو ساتھ ساتھ ہم تجزیہ اور انالیسس بھی کرتے رہیں گے آواز آ رہی ہے آپ کو بس ٹھیک اچھی بات تو اس لیے اس کے ہم یہ سارا ساتھ ساتھ انالیسس کرتے ہوئے تجزیہ کرتے ہوئے ایک ایک لفظ کو ہم اسیس کرتے ہوئے انشاءاللہ تاکہ بھی ہمارے عمل میں یہ چیزیں آ جائیں جو انبیاء کے طریقے ہیں وہ ہمارے عمل میں آ جائیں یہ بڑی اہم بات ہے تو یہ ہم انشاءاللہ آج حضرت نوح علیہ السلام کا پچھلی دفعہ ہم نے مختصر سا انٹروڈکشن ان کا اور ان کی قوم کا پڑھا تھا آج انشاءاللہ وہاں سے آگے چلتے ہیں اللہ کریم سورہ نوح میں فرماتا ہے قرآن کریم میں انا ارسلنا نوحا الى قومه ہم نے بھیجا بے شک ہم نے بھیجا نوح کو اس کی قوم کی طرف ان انذر قومک تاکہ تو ڈرا دے اپنی قوم کو من قبل ان یاتیہم عذاب علیم اس سے پہلے کہ ان پر کوئی دردناک عذاب آئے اس سے پہلے کہ ان پر ایک دردناک عذاب آ جائے اپنی قوم کو ڈرا دے قال یا قوم انی لکم نذیر مبین نوح علیہ السلام نے کہا اے میری قوم میں تمہارے لیے ایک کھلا ہوا خبردار کرنے والا ہوں ایک واضح خبردار کرنے والا ہوں ان اعبدوا اللہ واتقوہ واطیعون کہ تم عبادت کرو اللہ کی اور اس کا تقوی اختیار کرو واطیعون اور میری اطاعت کرو یغفر لکم من ذنوبکم وہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى اور تمہیں ایک خاص مدت تک برقرار رکھے گا إِنَّ أَجَلَ اللَّهِ إِذَا جَاءَ لَا يُؤَخَّرْ لَوْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ بے شک جب اللہ کی مہلت پوری ہو جاتی ہے اللہ کی دی ہوئی مہلت جب پوری ہو جاتی ہے اللہ کی مقرر کردہ ٹائم پیریڈ جو ہے جب پورا ہو جاتا ہے لا يؤخر اس کے بعد پھر اس میں کوئی مزید تاخیر نہیں کی جاتی کاش کہ تم جانتے یہ سورہ نوح کی پہلی چند آیتیں ہیں جن کی تلاوت میں نے اور ترجمہ آپ کو سنایا ٹھیک ہے اچھا یہ پہلا ایک مقام ہے دوسرا مقام ہے سورہ الاعراف لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره
बेशक हमने भेजा था नूह को उसकी कौम की तरफ और उसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई इलाह नहीं है। इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन अज़ीम, बेशक मैं डरता हूँ, खौफ रखता हूँ तुम्हारे ऊपर एक बहुत ही अजीम शान दिन के अजाब का, एक बहुत बड़े दिन के अजाब का से डरता हूँ मैं। अच्छा, ये और भी कई मकाम आते हैं, बस मैंने आपके लिए ये दो मकाम मुंतखब किए हैं। ये दूसरा सूरह आराफ की आयत नंबर 59 है। अब इन दोनों मकामात को और बाकी मकामात में भी तकरीबन यही बातें तो हम असेस करते हैं, एनालाइज करते हैं। पहली बात यह कि अल्लाह सुबहान व तआला का ये तरीका रहा है कि हर कौम में कोई ना कोई लोग डराने वाले उठाता है। पहले भी ये तरीका था और आज भी ये तरीका है, हर कौम में, हर ग्रोह में कोई एक दो अफराद या कुछ ज़्यादा ऐसे होते हैं कि जो अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। पहले ज़माने में ये काम अंबिया किया करते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद अंबिया का सिलसिला ख़त्म हो गया और ये जिम्मेदारी अब किसकी हो गई, उम्मत मुस्लिमा को दी जाती है। ठीक है, अब हमारी जिम्मेदारी है और अल्लाह पाक उम्मत मुस्लिमा में से हर दौर में और हर कौम में, हर ग्रोह में एक आध दो बंदे उठाता है जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हैं। ठीक है, ये काम अब अंबिया के बजाय हमारा है, उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी है। कुरान करीम में इसमें कई मकाम आता है, कई जगह कुरान में ये बातें आई हैं। तो बहरहाल वो तो पहले, सबसे पहले रसूल थे जो अल्लाह की तरफ से अपने किसी कौम की हिदायत के लिए भेजे गए थे, पहली बात। दूसरी बात ये कि जो पहला उन्होंने अपनी दावत शुरू करते हुए जो लफ्ज इस्तेमाल किया है, अनअंदिर, ठीक है, कि तू डरा दे, उनको खबरदार कर दे। नूह अलैहि सलाम को अल्लाह ने क्या टास्क दिया है, अंजिर। अंजिर जो है इंजार से है, इंजार का मतलब है वार्निंग, डराना, खबरदार करना। ठीक है, ये अंबिया का बेसिक जॉब डिस्क्रिप्शन है। हर नबी ने यही काम किया है, हर नबी ने आके अपनी कौम को डराया है, ये नबी का पहला काम है। जितने अंबिया के तस्करे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, तकरीबन हर एक में आपको ये जिक्र मिलेगा कि वो अंबिया जो है वो कहेगा इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन, अल्लाह की तरफ से मैं एक खुला डराने वाला हूँ। तकरीबन सब अंबिया ने ये काम किया और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी दावत आम का आगाज़ फरमाया तो क्या किया था, सफ़ा पहाड़ी पर चढ़े और कहा अपनी कौम को कि मैं तुम्हें, वो पूरा वाकया हुआ तो सब जान चुके हैं, जानते हैं, बहुत दफा सुना हुआ है। क्या फरमाया, मैं तुम्हें एक आग से डराता हूँ, ऐसे है ना, वो आग क्या थी, जहन्नम की आग थी। तो डराना जो है ये अंबिया का बेसिक टास्क है, ये इंसानी फितरत है कि जो काम इंसान डर से करता है वो लालच से नहीं करता। बाज़ औक़ात लालच में आदमी सुस्ती कर लेता है, लेकिन जब उसको डर हो कि उसका कोई बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, बहुत तकलीफ पहुंचने का अंदेशा हो, तो फिर तो वो एक्टिवेट हो जाता है, जिसने होना हो फिर तो वो जरा होश में आ ही जाता है। तो ये अंबिया का बुनियादी टास्क है, बुनियादी काम है कि वो डराते हैं। अनअंजिर और नज़ीर मुबीन, मैं खुला हुआ तो मैं डराने वाला हूँ। नज़ीर मुबीन इसलिए कहा कि अंबिया का जो डराना है वो गैर वाज़े नहीं होता, बड़ा वाज़े होता है, खुला खुला बताते हैं, उनकी दावत में कोई इबहाम नहीं होता, कोई कन्फ्यूजन नहीं होता, वाज़े होती है बात। अंबिया जो है अल्लाह सुबहान व तआला ने अल्लाह की तरफ से उन्हें बेहतरीन गुफ्तार का तरीका आता होता है, वो बातचीत करने में कोई कमी कोताही नहीं करते हैं, पैगाम पूरा वाज़े पहुँचा देते हैं। ठीक है ना, तो इसलिए हर नबी जो है वो नज़ीर मुबीन है, खुला डराने वाला है। अगली बात ये कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि इससे पहले कि उन पर एक दर्दनाक अजाब आ जाए, ये दर्दनाक अजाब क्या चीज़ है, ये समझ लें, ये दुनिया दारुल अमल भी है, ये दुनिया जो है ये दारुल अमल भी है और दारुल जजा भी है। ठीक है, और आखिरत निरय दारुल जजा है, ऐसे ही है ना, किस तरह है मैं बताता हूँ। दुनिया अफराद के लिए दारुल अमल है और फर्द के लिए, हर हर इनफरादी शख्स के लिए आखिरत दारुल जजा है। ठीक है, और अक्वाम के लिए दुनिया ही दारुल अमल भी है और दुनिया ही दारुल जजा भी है, पूरी कौम के लिए, क्योंकि आखिरत में तो अक्वाम होंगी नहीं, इस तरह तो अक्वाम की हैसियत से नहीं होंगे, मामले और तरह होंगे। अब हर शख्स का अपना अपना
अलग अलग हिसाब किताब होगा। वो क्या आता है सूरह ज़िलज़ाल में, यौमाज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्ना रब्बक हालहा यौमाज़िन यस्दुरुन्नासु अश्तातन लियुरौ अमालहुम, कि वो अलग अलग हर शख्स अलग अलग बेचारा उसकी पेशियां भुगत रहा होगा और कहीं दाएं बाएं अमाल नामे होंगे और वो तो हर शख्स का अपना अपना, और क़यामत के दिन सब के सब जो है वो कैसे आएंगे, फर्द की हैसियत से। वकुल्लुहुम आती यौमल क़ियामति फ़र्दा, यही है जी। तो सब सब के सब इनफरादी हैसियत से पेश होंगे। तो ये अक़वाम के लिए दुनिया ही दारुल अमल भी है, अमल की जगह भी है, और अक़वाम के लेवल पे यहीं उनको जज़ा भी मिलती है और सज़ा भी मिलती है, ठीक है। ये और तमाम अक़वाम के तरक्की करने और ऊपर उठने और फिर नीचे गिरने और ज़वाल याफ्ता हो जाने के पीछे अल्लाह सुबहाना व ताला का एक पूरा अखलाकी ज़ाब्ता है, ठीक है। और अक़वाम पर अजाब आते हैं, उनको फवायद भी पहुँचते हैं उसी अल्लाह के ज़ाब्ते के तहत, और अजाब भी आता है उसी अल्लाह के कानून के तहत। लेकिन जो हमारे आम हकीकत से नावाकिफ मुर्रखीन और दानिश्वर और मुफक्किरीन टाइप लोग हैं, वो कहते नहीं ये ऐसे ही ऑटोमेटिकली हो रहा है, कोई पीछे खुदा नहीं है जो ये सारे काम कर रहा है। तो अल्लाह सुबहाना ताला अपनी किताब में हमें बताता है कि ये सारा मामला अल्लाह के कवानीन के तहत हो रहा होता है, ठीक है। कहीं कोई ज़लज़ला आता है तो जो अल्लाह के मुनकर होते हैं या अल्लाह को मानना नहीं चाहते, चाहे ज़ाहरी तौर पर मुसलमानों वाले नाम रखे हों, तो वो कहते नहीं ये तो प्लेटें हिल गई थी ज़मीन की तो प्लेटों से ज़लज़ला आ गया, ठीक है। तो उनको प्लेटों का रब नहीं याद आता। तो अल्लाह बताता है कि ज़र्रा बराबर भी कोई फ़ायदा नुकसान नहीं होता, लेकिन उसके पीछे कोई बात होती है, ठीक है। अल्लाह के यहाँ कोई काम इत्तफाक से नहीं होता अल्लाह की इस कायनात में, और जो भी मुसीबतें आती हैं उसके पीछे इंसान के अमाल होते हैं, ये समझ लेना चाहिए। जो शख्स समझेगा जी ये प्लेटें ही हैं तो उसको तो कभी तरक्की नसीब नहीं होगी, वो कभी उसकी इसलाह नहीं होगी, और जो शख्स समझेगा कि ये अल्लाह का अज़ाब है वो अपनी इसलाह करेगा और आहिस्ता आहिस्ता वो बेहतर बंदा बनता जाएगा, अपनी बुराइयों को छोड़ेगा। तो पहली बात यह है कि अज़ाबुल अलीम जो है इससे दुनियावी अज़ाब भी मुराद हो सकता है, और है बिल्कुल है अक़वाम के लेवल पे, और आखिरत का अज़ाब भी मुराद है। जब दुनियावी अज़ाब आएगा किसी कौम पे तो उसके बंदे मर जाएंगे लोग, तो जब मरेंगे तो वो कहाँ जाएंगे, आखिरत के घर में पहुँच जाएंगे, और वहाँ उनका एक नया ना ख़त्म होने वाला अज़ाब जिसको हम आलम बरज़ख़ का अज़ाब कहते हैं, इसका भी आगे इस बार या अगली दफ़ा जब भी मौका पड़ेंगे वो शुरू हो जाएगा। फिर वो ख़त्म होगा तो क़यामत के दिन शुरू होगा, और क़यामत के दिन वो इंतहाई तकलीफ़ में होंगे, और फिर बिलाकर जहन्नुम के अज़ाब में जाएंगे, ठीक है। तो अज़ाबुल अलीम में दुनियावी और बरज़ख और उखरवी अज़ाब सारे शामिल हैं, ठीक है। जैसा कि हमारे दीन का बुनियादी अकीदा है जिसकी तरफ नूह अलैहिस्सलाम तवज्जो दिला रहे हैं, कि जिसको दूसरी जगह अज़ाब यौम अज़ीम कहा है, कि वहाँ मुराद है भी आखिरत का अज़ाब, ठीक है, ये जहन्नुम मुराद है। ये इस्लाम के तीन बुनियादी जो सतून हैं, जो तीन बुनियादी अकीदे के लेवल पे जो सतून है, यानी पहला अकीदा है तौहीद बारी ताला अल्लाह सुबहाना ताला की वहदानियत, दूसरा रिसालत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान लाना, और तीसरा आखिरत का अकीदा कि भाई जो भी काम हम करते हैं उस अगर अच्छे काम है तो जजा मिलेगी और बुरे काम है तो सज़ा मिलेगी आलम आखिरत में। तो ये उसकी तरफ नूह अलैहि सलाम ने तौहीद की तरफ भी बुलाया, अपनी रसालत की तरफ भी बुलाया, वह भी बात करते हैं, और आखिरत से भी डराया। अच्छा, आगे नूह अलैहि सलाम फरमाते हैं अनिअबुदुल्लाह वत्तकूहु वअतीउन, पहली बात कही अल्लाह की इबादत करो अनिअबुदुल्लाह। हाज़रीन ये इस बात को अच्छी तरह आज अच्छी तरह समझ लें, बड़े और बच्चे और जितने भी लोग सुन रहे हैं और जो भी बाद में और पहले सुनने वाले हैं सब इस बात को समझ लें। इबादत जो है वो ऐन बे दाल से है, अब्द से है, ऐसी है। अब्द किसको कहते हैं, गुलाम को, जिसको हम उर्दू में कहते हैं गुलाम, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, स्लेव, स्लेवरी, गुलामी। तो इबादत अब्द से है, इबादत के तीन माने हैं, ठीक है। पहले माने हैं गुलामी, जहाँ से ये लफ्ज़ शुरू हुआ है, सबसे पहले माने क्या है, गुलामी, जहाँ से इस लफ्ज़ शुरू हुआ है। अच्छा, जब आप कहते हैं फ़लाँ उस शख्स का गुलाम है तो फौरी तौर पे जहन में क्या बात आती है, सबसे पहले कि वो उस शख्स का के हुक्म मानता है, उसकी इताअत करता है। गुलाम का तसव्वुर इताअत के साथ जुड़ा हुआ है, गुलाम का तसव्वुर है ही नहीं इताअत के बगैर, ऐसे ही है ना। जो गुलाम है वो कहते हैं वो बीवी का गुलाम है, जान मुरीद है, इसमें मतलब होता है कि हम बीवी की कोई बात नहीं टालता, उसकी हम
बातें मानता है, मर्दों के बारे में आता है कहना, ठीक है। तो वैसे तो गुलाम कहते हैं उसको हैं कि जो इताअत करे। तो दूसरे माने हैं, पहले माने हैं किसी का बंदा होना, कोई शख्स आजाद नहीं है बल्कि उसका कोई मालिक है, ठीक है। इस हैसियत में सब इंसान गुलाम है, आप और मैं, हम सब गुलाम हैं, हम कोई आजाद हस्ती नहीं है। हम अगर खुद को आजाद समझते हैं बड़ी गलतफहमी है, हमारा एक मालिक है जिसके हम स्लेव हैं, ठीक है। अब्द है हम उसके, अब्द गुलाम स्लेव, ये सारी बातें हम उसके हैं, और वो हमारा मालिक है और हम उसको जवाब दे हैं। और सेकंड थिंग इबादत से पता चलती है कि हमें उसका हुक्म मानना है, हमें उसकी इताअत करनी है, ये गुलाम की पहली ड्यूटी है। तीसरी चीज है जिसे हम मजहबी मानों में जिसे पूजा पाठ कहा जाता है, जिसे कहा जाता है पूजा पाठ, बंदगी की रस्म अदा करना, नमाज पढ़ना, सिज्दा करना, रुकू करना, ज़कात देना, हज और रोजे रखना, ये बिलाशुबा उसमें शामिल है। लेकिन असल अरबी की ओरिजिन जो है इसकी मैंने आपसे अर्ज कर दी है, ठीक है। गुलामी, इताअत और मजहबी मानों में पूजा पाठ, तीनों इसमें शामिल है, कोई एक चीज भी इससे बाहर नहीं है। अक्सर लोग इसकी सिर्फ तीसरे माने लेते हैं इबादत के और पहले दो मानों को भूल जाते हैं, ठीक है जी। तो वो पूरी इबादत नहीं है। हम चाहे नमाज पढ़ रहे हो, चाहे घर में बैठे हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे मैदान जंग में हो, चाहे दोस्तों के साथ बैठे गप्पे लगा रहे हो, चाहे दुनिया का कोई काम कर रहे हो, तिजारत और जो भी जितने भी है, एवरीथिंग, किसी लम्हे भी अल्लाह की गुलामी से और अल्लाह की इताअत से आजाद नहीं है इंसान, ठीक है जी। ये तसव्वुर दिमाग में राशिख होना चाहिए। ये तीन माने हैं इबादत के तीनों में हम अल्लाह के बंदे हैं, सिर्फ तीसरे माने में नहीं है, तीनों में। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, नंबर वन, ये बहुत अहम नुकता है, इसको कभी कभी ना भूले। अल्लाह पाक हमें इसकी तौफीक दे, अक्सर हम भूल जाते हैं, अल्लाह पाक हमें तौफीक दे कि हम पूरे के पूरे अल्लाह के बंदे बने हर मौके पर हर हाल में, नंबर वन। नंबर टू, अल्लाह पाक फरमाता है वत्तकूहू, ये नूह अलैहिस्सलाम की जबान से जो हमें कलाम सुनाया जा रहा है कि अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। अच्छा, ये एक एक लफ्ज जो मैं आपको सुना रहा हूं ये बड़े गहरे गौर व फिक्र का तकाजा करता है, और लोगों ने एक इनमें से एक एक लफ्ज पे पूरी पूरी किताबें लिखी हैं, ठीक है, और पूरे पूरे लेक्चर हो सकते हैं, लेकिन हमारा इरादा नहीं है, मुख्तसरन टच करना है क्योंकि वो हमारा मेन मौजू तो नहीं है। तो तकवा क्या चीज है जिसकी तरफ नूह अलैहिस्सलाम बुला रहे हैं? तकवा कुरान करीम की अहम तरीन और सेंट्रल थीम्स में से एक थीम है। ये वो ऐसा लफ्ज है जो कुरान करीम ने इंट्रोड्यूस कराया है, वैसे तो अरबी जबान में पहले भी था लेकिन इन मानों के साथ सबसे पहले कुरान करीम में आया, ठीक है। उससे पहले इंसानों को ये बातें नहीं पता थी। ये कुरान के बिल्कुल जो बेसिक आइडियाज है उनमें से एक है, यानी जो बिल्कुल बुनियादी अहम तरीन तस्वुरात है जो इंसान को उसका रब अता फरमा रहा है अपनी किताब में। समझ आ रही बात वाज़े, ठीक है। ये बहुत ही अहम कॉन्सेप्ट है, इसकी अहमियत का अंदाजा इससे लगाएं कि तकवा और उससे मुश्तक जो अल्फाज हैं वो कुरान, यानी तकवा, मुत्तकी, इत्तकू, यत्तकून, मुत्तकीन, ठीक है, वो कुरान करीम में कमो बेश अप्रोक्सीमेटली 260 के करीब 260 दफा ये लफ्ज मेंशन हुआ है। एक दफा कुरान में अल्लाह ने कितनी दफा मेंशन किया है, कितनी दफा बताया ये लफ्ज आया है? 260, 260 मकामात पे ये लफ्ज आया है। इस कदर अहम चीज है। तो एक शख्स अपनी किताब में एक चीज का जिक्र दो दफा या तीन दफा करे तो समझा जाता है उसके नजदीक अहम है कि भाई दोहरा रहा है। अगर उसका तस्करा 250 दफा करे तो कितनी अहम बात होगी, है ना, ये तो अहम तरीन चीज हुई ना। अच्छा, मैंने अर्ज किया मुश्तक, अरबी जबान में मुश्तक या मुश्तकात वो होते हैं, अगर मैं सही इसका तलफ्फुज कर रहा हूँ, वो होते हैं भी एक बेसिक वर्ड से जो आगे वर्ड्स बनते हैं, मुराद ये है, क्योंकि अभी आगे और भी आएगा ये लफ्ज, ठीक है। तकवा के माने अपनी किताब लुगातुल कुरान में मौलाना अब्दुल रशीद नुमानी रहमहुल्ला वो लिखते हैं बचना, डरना, बचाना, और आगे लिखते हैं खौफ और तकवा को आपस में बदल कर भी बोला जाता है, यानी दोनों हम मानी, तकवा और खौफ तकरीबन हम मानी अल्फाज हैं, वही डरना भी और खौफ करना और बचना और बचाना, ये सारे अल्फाज मिलते जुलते हैं, ठीक है। और आम तौर पर इसे अल्लाह का खौफ और अल्लाह का डर कहा जाता है, ठीक है, अल्लाह से डरना, अल्लाह का खौफ दिल में होना, अल्लाह का अपना खौफ दिल में होना, अल्लाह के अजाब का खौफ, अल्लाह की नाराजगी का खौफ, ये सारे चीजें इसमें। तकवा तो बहुत बड़ा मौजू है, एक क्लास क्या कई क्लासों में पूरा नहीं होगा, लेकिन बहरहाल मैं इससे आगे बहुत ज्यादा नहीं जाऊंगा।
ये बात समझ लीजिए कि अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर दिल में होना, आम मुहावरे में इसको कहते हैं। दूसरा लफ्ज है इसी तकवा से रिलेटेड, वो है खशियत। ठीक है, क्या नाम है वो, क्या लफ्ज है? खशियत। खशियत जो है कुरान करीम में 48 दफा आया है, खशियत और उसके मुश्तकात। कितनी दफा? 48 टाइम्स, 48 दफा। और खशियत उस खौफ को कहते हैं जिसके साथ ताजीम हो। किसी शख्स की आप ताजीम करते हैं, इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं, और उससे इंसान थोड़ा डरता भी, उसको नाराज करने से बचना चाहता है। ऐसे ही है ना, जिसकी इज्जत करता है आदमी, एहतराम करता है, चाहता है मैं उससे ना, मुझसे नाराज ना हो। तो ये वो खौफ है जो ताजीम के साथ हो। अगर आपको किसी शेर चीते का खौफ है जो आपके आपके ऊपर छलांग लगाने वाला है, या सांप का खौफ, या आग का, या किसी कोई बीमारी का खौफ, तो वो खशियत नहीं होगी, क्योंकि उसमें ताजीम नहीं है, उसमें इज्जत और एहतराम और अदब नहीं है। ठीक है ना, तो ये फ़र्क है। ताजीम जो है ये उसमें ज़रूरी है। और कुरान करीम में मैंने अर्ज़ किया, बारहा इन्नल्लज़ीन यख्शौन रब्बहुम बिलगैब लहुम मग़फ़िरतुन व अजरुन कबीर, सूरह मुल्क की आयत 12। जो लोग अपने रब से बग़ैर देखे खशियत इख्तियार करते हैं, और तकरीबन तमाम मुफस्सिरीन ने वहाँ रब से बग़ैर देखे डरते हैं तर्जुमा किया है। तो जो लोग अपने रब से बग़ैर देखे अपने रब से डरते हैं, उनके लिए मग़फ़िरत भी है और अजरुन कबीर, और बहुत बड़ा अजर भी है। तो दूसरा लफ्ज़ है खशियत। तीसरा लफ्ज है इसी के हम माने, और जैसा कि वो उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, खौफ। और खौफ कुरान करीम में ये लफ्ज खौफ और उसके मुश्तकात 126 दफा कम हो बेश अप्रोक्सीमेटली, यानी एक दो कम ज्यादा हो सकते हैं, 126 दफा इस्तेमाल हुआ है। मुख्तलिफ मानों में इस्तेमाल हुआ है, लेकिन खुद अल्लाह सुबहानहु तआला के साथ जो इंसान का ताल्लुक है उसके लिए भी इस्तेमाल हुआ है। ये समझ लें, इसकी बहुत अहम बात है। अल्लाह फरमाते हैं सूरह आले इमरान आयत 175 में, वखाफूनी इन कुंतुम मुमिनीन, और मुझसे डरो अगर तुम मोमिन हो। ये डायरेक्ट ऑर्डर है, जाके खोल के पढ़ लें, उनसे मत डरो, मुझसे डरो। मैंने पूरी आयत नहीं आपको सुनाई, सिर्फ रेलिवेंट हिस्सा सुनाया। दूसरी जगह अल्लाह फरमाता है, यदउन रब्बहुम खौफम व तमअ, सूरह सजदा आयत नंबर 16। वो पुकारते हैं अपने रब को खौफ के साथ और लालच के साथ। वहाँ भी खौफ का लफ्ज़ है। खौफ क्या चीज़ है? उर्दू में खौफ को अगर उर्दू का ही लफ्ज़ है वैसे तो, लेकिन बहुत से बहुत कहेंगे डर। तो डरना, अल्लाह से डरना बहुत ज़रूरी है भाई। वज़्कुर रब्बका फ़ी नफ्सिका तदर्रुअन व खीफा, अपने रब का जिक्र करो दिल ही दिल में आजिज़ी के साथ और खौफ के साथ। ये खीफा भी खौफ ही है, ये अरबी ज़बान के हिसाब से सूरह आराफ आयत नंबर 205। तो ये सारे मकामात पे खुद आप चाहिए कि खुद जाके देखें, खोलें, पढ़ें। मैं इसलिए आयत नंबर का जिक्र साथ साथ करता हूँ कि ये जो सुनते हैं इनको खुद जाके बाद में पढ़ें, हो सके तो उसकी तफसीर में से ढूंढें, थोड़ा सा इस पर खुद भी मेहनत करेंगे तो अल्लाह पाक अता फरमाएगा ना। जो शख्स मेहनत करेगा उसी को मिलेगा कुछ। चौथा भी एक लफ्ज़ है, देखें कि अल्लाह से डरना इतना अहम मामला है, अल्लाह का डर दिल में होना, कि कई अल्फाज अल्लाह ने उसके लिए इस्तेमाल करना है। चौथा वर्ड है मुशफिकून या मुशफिकीन, ये कुरान में 8 दफा है। ठीक है, والذين هم من عذاب ربهم مشفقون, मोमिनीन की सिफात बयान फरमाई तो कहा कि वो ऐसे लोग हैं जो अपने रब के अजाब से डरते हैं। मुशफिकून इन عذاب ربهم غير مأمون, बेशक इनके रब का अजाब ऐसी चीज नहीं है जिससे कोई अमन भरे। जैसे आदमी को फिक्र ही ना हो कि मैं, मुझे तो अजाब नहीं आएगा, मैं तो बख्शा बख्शाया हूँ, इस किस्म की गलत फहमी नहीं, दिल में नहीं होनी चाहिए। अल्लाह से और अल्लाह के अजाब से डरना चाहिए। कुरान करीम में बशीर भी लफ्ज आया है, बिशारत का भी लफ्ज आया है, अल्लाह की मोहब्बत का भी जिक्र आया, और वो बेहद ज़रूरी है, लेकिन खाली खोली वो नहीं है। खाली खोली बशारत नहीं है, सिर्फ मोहब्बत नहीं है, मोहब्बत भी है, खुशखबरी भी है, लेकिन डरना भी है। और कुरान में डर का लफ्ज बहुत ज़्यादा आया है। पूरे कुरान में कहीं भी बशीर मुबीन नहीं आया, जितनी मुझे तहकीक कर सका हूँ, कहीं भी बशीर मुबीन नहीं आया। नज़ीर व बशीर आता है, बशीर व नज़ीर आता है, लेकिन मैं खुला खुला खुशखबरी देने वाला हूँ ये चीज़ कहीं नहीं, ये कॉन्सेप्ट कहीं नहीं आया कुरान में। तो इसलिए समझ लीजिए, और इस्लाम की और अल्लाह के दीन के सबसे बड़े समझाने वाले और सबसे बढ़कर अमल करने वाले कौन है? खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, आप उसके अल्फाज हैं, इन्नी लअख्शाकुम लिल्लाहि व अतकाकुम लहू, मैं
सब तुम सब से बढ़कर अल्लाह की खशियत रखने वाला और अल्लाह का तकवा करने वाला हूँ, सर डरने वाला हूँ, मैं सबसे बढ़कर खशियत करने वाला मैं हूँ, अल्लाह के रसूल हमें बता रहे हैं ये बात, और ये और सबसे बढ़कर अल्लाह का खौफ रखने वाला मैं हूँ। और ये हदीस मुत्तफ़क़ुन अलैह है, बुखारी और मुस्लिम दोनों में है। ठीक है, तो ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है कि हमारे दिलों में अल्लाह की खशियत और अल्लाह का खौफ हो, और अल्लाह से डरते हों, और अल्लाह के अज़ाब से डरते हों, और जहन्नुम से डरते हों। ज़ालिका युख़ौफुल्लाहु बिही इबादहु, ये वो चीज़ है जिससे अल्लाह अपने बंदों को डरा रहा है। वहाँ जहन्नुम, खास जहन्नुम का जिक्र है, या इबादी फत्तकून, ए मेरे बंदो डर जाओ, डरो इस चीज़ से। ठीक है, तो ये अल्लाह के ऑर्डर्स हैं, जैसे कि मैंने आपको सुना है, खाफूनी, मुझसे डरो, ये भी डरना भी बहुत ज़रूरी है। याद रखिए, ये सिर्फ गाली सूफिया का तस्वर है कि अल्लाह की सिर्फ मोहब्बत दिल में हो, डरना। ये जो सूफिया में से भी जो बहुत गाली किस्म का तबका है, जिनको कि दीन में शामिल अक्सर लोग नहीं करते, या जदीद ख्यालात हैं कुछ, जिसमें वो एक गाना टी वी पर आता था हमारे बचपन में, अल्लाह है बस प्यार ही प्यार, इस किस्म के लघु बातें। बस प्यार ही प्यार नहीं है, प्यार भी है और मार भी है, दोनों चीज़ें हैं। जब अल्लाह ने कहा है तो फिर दोनों माननी, आधी बात तो नहीं करनी। तो अल्लाह सुबहाना व तआला प्यार वाले भी हैं, और अल्लाह का अज़ाब खौफनाक चीज़ है। अल्लाह से अज़ाब से डरना भी चाहिए और अल्लाह से प्यार भी करना चाहिए, दोनों बातें होनी चाहिए। अब मैं आपको एक छोटा सा इसी मामले में छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु से पढ़कर कोई शख्स अल्लाह से ज़्यादा ताल्लुक़ वाला नहीं हो सकता इस उम्मत में, उनके बाद ऐसे ही है ना, उनसे पहले हो सकते हैं, अबू बकर सिद्दीक थे। तकरीबन ये बात इस पर इत्तफाक़ है कि इस उम्मत के सबसे अफजल तरीन फ़र्द अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु थे, और दूसरे नंबर पर उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु थे। यहाँ तक तो कोई इख्तलाफ नहीं है, ऐसे ही है ना। अब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का वक्त वफ़ात है, सुने ज़रा गौर से, जब वक्त वफ़ात हुई तो अब्दुल्ला बिन उमर उनके बेटे जो हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा, वो कहते हैं कि हज़रत उमर का वफ़ात का वक्त था और उनका सर जो था मेरे जानू पे था, मेरी रान पे उनका सर रखा हुआ था। तो मुझे कहा मेरा सर ज़मीन पर रख दो, मुझे ये मेरा सर जो है ज़मीन पर रख दो। अब कमज़ोरी थी, तहाई और जान निकल रही थी, तो उस वक्त कहा मेरा खुद नहीं रख सकते थे, तो कहा मेरा सर ज़मीन पर रख दो। तो रवायत में आता है कि मैंने ज़रा सा नीचे कर दिया, लेकिन नीचे नहीं, ज़मीन पर नहीं रखा। फिर फरमाया इसे ज़मीन पर रख दो। मैंने कहा क्या फ़र्क पड़ता है, मेरी टांग पर है या ज़मीन पर। अब्दुल्ला कहते हैं कि मैंने कहा ठीक है, अब उनको बुरा लगा, अपने बाप का जो है सर जो है वो ज़मीन पर रखें, वो अदब एहतराम मोहब्बत थी बहुत ज़्यादा। तो कहते हैं मैंने कहा क्या फ़र्क पड़ता है, अगर मेरी टांग पर है या ज़मीन पर है। तो आगे से डांट पड़ गई, ला उमलक दाह वाला लर्द। हज़रत उमर ने कहा तेरी माँ ना रहे, रख मुझे नीचे, एक डांटने का स्टाइल है अरबों का, इसे नीचे रखो। अब जब डांट के कहा तो मानना पड़ा, तो कहते हैं मैंने ज़मीन पर रख, मजबूर हो गया और मैं ज़मीन पर रख दिया। तो हज़रत उमर ने अपना रुखसार मोड़ कर ज़मीन के साथ लगा लिया, यानी जो आजिज़ी की इंतहा थी ना कि ज़मीन मिट्टी के साथ, ज़मीन के साथ अपना रुखसार रख दिया। ठीक है, ये अल्लाह के आगे आजिज़ी का एक तरीका है। ठीक है, ये बात है, वो इस तरीके पर दुनिया से जाना चाहते थे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु। और फिर इंतहाई हसरत के आलम में फरमाया वाइली वाइला उम्मी इल्लम यरहमुनी रब्बी अज़्ज़ वजल। ये उनके आखिरी अल्फाज हैं, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ये आखिरी लफ्ज़ हैं कि हलाकत है मेरे लिए और मेरी माँ के लिए अगर मेरे रब अज़्ज़ वजल ने मुझ पर रहम ना किया। अब ये वो शख्स है जिसकी फजाइल का कोई शुमार नहीं कोई शख्स कर सकता, बेशुमार है, हम गिनना भी चाहें तो नहीं गिन सकते। ठीक है, और इस उम्मत के दूसरे अजीम तरीन फ़र्द हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ उनको दुनिया में भी नसीब हुआ और कब्र में भी नसीब हुआ, और आखरत में इकट्ठे उठेंगे। जिनके कारनामे हैं और जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी ऐसी बशारतें सुनाई हुई हैं, और वो शख्स अल्लाह से इतना डर रहा है मरते वक्त। तो हमारे लिए क्या गुंजाइश है ये कहने की कि मैं अल्लाह से नहीं डरता हूँ। ठीक है, तो ये हमें चाहिए कि ये हम सल्फ सालेहिन खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं मैं सबसे बढ़कर डरता हूँ अल्लाह से, और आता भी है, ज़रा सी हवा तेज चलती ज़रा से बादल आ जाते हैं अल्लाह के रसूल घबरा कर बाहर निकल आते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं, है ना। तो ये बहरहाल ये मैंने आपको पूरा मौजू सुना मुख्तसरन बताया है कि डरना चाहिए, अल्लाह का खौफ जहन्नुम का खौफ बहुत ज़रूरी है। मैंने एक कॉल पहले भी सुना चुका हूँ, हसन बसरी रहमतुल्लाह और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो ताबईन के दो सबसे हाईएस्ट आला तरीन लोग समझे जाते हैं, और ताबईन सहाबा के बाद इस उम्मत का सबसे बेहतरीन गुरु है ना, खैरुल कुरून है, अल्लाह के रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, उनमें ये दोनों सबसे हाईएस्ट समझे जाते हैं।
हसन बसरी को तो रासुत्ताबईन भी कहा जा रहा है या रईसुत्ताबईन भी कहा जाता है, बहुत कुछ फजाइल हैं उनके। तो उनके बारे में कौल आता है कि वो ये दोनों जहन्नुम से ऐसे डरते थे गोया जहन्नुम बनी इनके लिए, इतना डरते थे। ठीक है, तो ये मामला बड़ा है। अच्छा जी, ये तो हो गया मामला अल्लाह के खौफ का, तो अल्लाह से डरने का। वत्तकूहू, जो हज़रत नूह अलैहि सलाम ने फरमाया ना, वत्तकूहू, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, यानी अल्लाह की कामिल इताअत करो, जिस चीज़ से अल्लाह ने रोका है उससे रुक जाओ, जिस चीज़ का अल्लाह ने हुक्म दिया है वो करो, अपनी मर्जी मत करो, अल्लाह की मर्जी से जिंदा रहो। वह अतीउन, ये तीसरा पॉइंट है, ये रसालत है, ये असल में प्रैक्टिकल जिसको हम कहेंगे अप्लाइड रसालत है। ठीक है, एक है थ्योरेटिकल रसालत, हर चीज़ की एक थ्योरी होती है, एक प्रैक्टिकल होता है, यानी एक उसका नजरिया होता है और एक उसका अमली इकदाम होता है। थ्योरी उसकी ये है कि मैं रसूल को रसूल मानता हूँ, थ्योरी तो पास हो गई, मैं रसूल को मानता हूँ, लेकिन थ्योरी पास करना काफ़ी नहीं है जब तक वो अमलन नजर ना आए। उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, वह अतीउन, और मेरी इताअत करो। रसूल फरमा रहा है पूरी कौम को कि मेरी इताअत इख्तियार करो, मेरा कहना मानो, इधर उधर के कहने मत मानो। अल्लाह पाक कुरान में सूरह निसा आयत 64 में फरमाते हैं, आयत नंबर 64, वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह, हमने जब भी रसूल भेजा इसीलिए भेजा है कि वो उसकी अल्लाह के इज़्ज़न के साथ उसकी इताअत की जाए। तो हमें रसूल का हुक्म मानना है, रसूल के तरीके पर चलना है, रसूल की सुन्नत फॉलो करनी है, इसमें कोई हमें इख्तियार नहीं है। अगर हम इस्लाम पे चलना चाहते हैं तो ये हमें ये करना है, सीधी बात है। अगर नहीं चलना चाहते जो मर्जी करें। ठीक है, अखबार में एक इश्तहार आता था, जैसे चाहो जियो, तो जैसे चाहो जियो, फिर जैसे चाहो जियोगे तो फिर अल्लाह रसूल वाली ज़िंदगी नहीं होगी, फिर अपनी मर्जी वाली, फिर शैतानी होगी बेसिकली। तो ये तो शैतान का तरीका है, जैसे चाहो जियो। तो अपनी मर्जी नहीं करनी, अल्लाह के हुक्म पे और रसूल के तरीके पे चलना है। वमन युतिअ अर्रसूला फ़क़द अता अल्लाह, सूरह निसा आयत नंबर 80, जिसने रसूल की इताअत की उसने हकीकतन क्या किया, उसने अल्लाह की इताअत की। तो अल्लाह खुद तो आगे नहीं आपको अमल करके दिखाएगा, तो अल्लाह का तरीका क्या है, रसूल भेजता है इंसानों में से, वो अमल करके दिखाते हैं और हमें उसके पीछे चलना है। ठीक है, ये अगला पॉइंट है। ठीक है जी, अच्छा आगे अल्लाह फरमाते हैं, नूह अलैहि सलाम ने कहा मा लकुम मिन इलाहिन गैर। अभी तक हम हज़रत नूह अलैहि सलाम की जो दावत के बुनियादी नुकात हैं उनको सिर्फ एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है, उनका एक तज़िया कर रहे हैं। तो अगला पॉइंट है मा लकुम मिन इलाहिन गैर, तुम ए मेरी कौम अल्लाह की इबादत करो और तुम्हारा अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है। अब जो लफ्ज़ इलाह है इसकी बहुत तहकीक है, ठीक है, लेकिन वो सब में मैं नहीं जाऊँगा। ये समझ लीजिए इलाह के असल जो इसकी जो असल है वो है ऊंचाई और बुलंदी। इलाह की असल क्या है, ऊंचाई बुलंदी, ऊंचा होना, इंसान की दस्तरस से बाहर होना, इंसान की पहुंच से बाहर और ऊपर होना, जिसे इंग्लिश में कहेंगे टू बी सुपीरियर, टू बी हायर। ठीक है, इंसानी अकल और फहम से मावरा। इलाह ऐसी ज़ात होती है कि जो इंसान की अकल में और इंसान की पूरे दिमाग के ग्रास्प में, दिमाग की गिरफ्त में ना आए, तो उसे कहेंगे इलाह। यानी ये उसके इलाह की सिफात में से सिफात है, मैं नौज़ बिल्लाह उसको हर एक को नहीं कहेंगे, लेकिन ये उस इलाह होने के लिए ये एक सिफत होना ज़रूरी है कि इंसानी अकल और फहम से इंसान की ताकत से बालातर कोई हस्ती हो। ठीक है, जो आम फिजिकल लॉज जो हैं, जो ज़ाहरी असबाब हैं, उनसे बुलंद बाला हो। मिसाल देता हूँ मैं आपको, अगर मैं रिज्क चाहता हूँ और अपने जैसे किसी इंसान से कहता हूँ और वो मुझे अपने पास मुलाजमत दे देता है या कारोबार में मेरे साथ इश्तराक कर लेता है, ठीक है, पार्टनर बन जाता है, तो मुझे उसके ज़रिए से रिस्क मिलना शुरू हो जाता है, तो वो मेरा इलाह नहीं होगा, क्योंकि ये सारा काम असबाब के तरीके पे हो रहा है, नज़र आ रहा है ना। इलाह ऐसी ज़ात होनी चाहिए जो मा फौकुल फितरत तरीके से, सुपर नेचुरल तरीके से, आम तरीक़ों से नहीं, सुपर नेचुरल तरीके से मैं दिल में दुआ कर रहा हूँ और वो सुन रहा है। मेरा जो पार्टनर है वो तो नहीं सुन सकता, जो बिजनेस पार्टनर है उसको क्या पता मैं दिल में क्या कह रहा हूँ, या मेरा जो बॉस है जिसके पास मैं मुलाजमत करता हूँ उस बेचारे को तो नहीं पता कि दिल में क्या दुआ मांग रहा है ना। हो सकता है मैं उसकी भलाई मांग, अपनी भलाई मांग रहा हूँ, हो सकता है उसकी बुराई मांग रहा हूँ, नऊज़ु बिल्लाह, हो सकता है। तो दिल का हाल जानता हो, सुन रहा है और असबाब को पैदा करने पर कादिर है, वो मुसब्बिब। इलाह जो होगा वो कौन होगा, वो असबाब का मोहताज नहीं होगा बल्कि वो मुसब्बिब होगा, असबाब उसके मोहताज होंगे।
ठीक है। अच्छा, इलाह ऐसी ताकतवर ज़ात है, अब जो जिसके कब्जे में असबाब है सारे, तो वो कोई बहुत ताकतवर ज़ात होगी, वो इस लायक है कि उसके पास इंसान पनाह ले। ये अगली सिफत है इलाह की, समझ रहे हैं, ये बात समझ आ रही है, ये इलाह की सिफात, ये इलाह लफ्ज़ से जो असल में इस पर बहुत लुगवी तहकीक है, लोगों ने इस पर किताबें लिखी हैं, तो मैं आपको उसमें से बहुत ही मुख्तसर बता रहा हूँ, पूरी किताब नहीं सुना रहा। तो वो इस ऐसी ताकतवर ज़ात है कि जो इंसान को पनाह दे सकता है, वो इस कदर कुव्वत वाला है और ऐसे ऐसे उसके पास करिश्मे हैं कि वो इंसान को हैरान कर सकता है, वो इंसान को, इंसान कभी उसकी तह तक नहीं पहुंच सकता, ठीक है, इंसान उससे हैरान हो जाए, इंसान उससे जाके पनाह ले। अब सीधी बात है, जो आपको पनाह देगा तो आप उसको अच्छे जानेंगे ना या बुरा जानेंगे? अच्छा जानेंगे, भाई इसने मुझे पनाह दी, मुश्किल वक्त में मेरे काम आया, मेरे दुश्मन के खिलाफ मुझे अमान दी, बचा लिया, जो मुझे बचाएगा वो मुझे अच्छा लगेगा। तो इलाह में ये चीज़ भी शामिल है कि इंसान को उससे मोहब्बत हो जाए, मोहब्बत बहुत ज़रूरी है भाई, मोहब्बत के बगैर काम नहीं होता, इट इज़ ऑल्सो वेरी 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 इंपॉर्टेंट कि उस इलाह से इंसान को मोहब्बत हो। इन तमाम मानों में, इन तमाम के तमाम मानों में जितने मैंने अर्ज किए हैं, ऊँचाई, बुलंदी, मा फौकुल फितरत होना, दिल में छुपे ख्यालात और पुकार को भी जानना, हैरान कर देना, पनाह देना और उससे मोहब्बत होना जिससे चिमट जाए आदमी, और जिसकी जैसे माँ के पास चिमट जाता है ना, लेकिन माँ तो असबाब में शामिल है, तो अल्लाह के साथ इंसान बिल्कुल जो है एक हो जाए और उसकी उसकी मोहब्बत उसको हो जाए, क्योंकि वो उसको बारहा पनाह देता है, बारहा बचाता है। तो ये तमाम माने, इन मानों में इलाह सिवाय एक ज़ात के और कोई है ही नहीं, हो सकता ही नहीं है, और वो कौन है? अल्लाह अज़्ज़ा वजल, अल्लाह सुभान व तआला है। ये है इलाह के, जब कहा जाता है अरबी में इलाह तो ये माने होते हैं, ये तमाम माने उसके अंदर आते हैं। इसको हम उर्दू में क्या कहते हैं? माबूद, जिसकी इबादत की जाए। मगर ये आप समझ लीजिए, इलाह की जितनी मैंने सेंसेस बताई हैं, इसको अच्छी तरह जहन नशीन कर लें, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत अहम मामला है। तो इलाह सिवाय अल्लाह के कोई और नहीं है, ये नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को फरमा रहे हैं कि अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई इलाह नहीं है। नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने तरह तरह के और माबूद और इलाह बनाए हुए थे, जिनके नाम हमने पढ़े थे पिछली दफ़ा, वद्दुम व सुवाउम व यगूसुम व यऊकुम व नसरा, ऐसे ही है ना, ये पांच के नाम तो कुरान में बयान हुए हैं, तो लेकिन और भी होंगे, हो सकते और भी हों, तो उन्होंने तरह तरह के इलाह बनाए हुए थे। अच्छा जनाब, अब नूह अलैहिस्सलाम की ये बेसिक दावत है। मैं आपको एक बात अर्ज कर दूँ, चले बाद में बताऊंगा, बाइबल में भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा मौजूद है, ठीक है, जब हम ये ख़त्म कर लेंगे फिर थोड़ा सा आपको बाइबल से बताऊंगा कि वो बहुत ही मुख्तसर है, वो उस वक्त बताऊंगा इंशाअल्लाह। जब नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत का काम किया, शुरू किया, और बाद रवायतों में आता है कि तकरीबन 50 साल, 40 या 50 के करीब आपकी उम्र थी जब ये काम शुरू किया, तो अल्लाह फरमाते قال الملأ من قومه, हमने कहा सरदारों ने उसकी कौम में से, उसकी कौम के सरदारों ने कहा कि इन्ना लनराक फी ضلال مبين, कि हम तो ये देख रहे हैं कि तू खुली गुमराही में पड़ गया है। ये जवाब दिया नूह अलैहिस्सलाम को उनके सरदारों ने कि तू खुली गुमराही में पड़ गया। भाइयों, ये जो आप बहनों और भाइयों, ये जो लफ्ज़ है ना قال الملأ, अगेन एक बार फिर, ये कुरान करीम के बड़े ही अहम कॉन्सेप्ट में से एक कॉन्सेप्ट है, ये कुरान करीम की मुस्तकिल एक जो थीम है, मुस्तकिल एक फलसफा है जो अल्लाह हमें समझाता है, एक मुस्तकिल मामला है जो तमाम अंबिया के साथ पेश आया है तकरीबन बिला इस्तस्ना, ठीक है, तमाम अंबिया को ये मामला पेश आता रहा है, ऑलमोस्ट ऑल तकरीबन सब के एक आद के अलावा, कि कौम के सरदार, قال الملأ, कहा कौम के सरदारों ने, ये जुमला ही जो, ये लफ्ज़ जो है ना आपको बार बार मिलेगा, ये तरकीब बार बार कुरान में आएगी, قال الملأ من قومه, قال الملأ من الذين كفروا, इस तरह के अल्फाज आपको बहुत मिलेंगे। फिरौन के भी जब जिक्र आता है, वो फिरौन ने अपने मला से कहा और मला ने आगे से जवाब दिया, ये मला जो है ये सरदारों के लिए इस्तेमाल होता है, इसकी असल जो है, बहरहाल जो भी है वो उस पर तफसील में हम नहीं जाते, मुराद ये कौम के सरदार। और कुरान पाक ये बताता है कि जो कौम के सरदार होते हैं, जो कौम के बड़े होते हैं, जिनको आप कहेंगे आज के दौर में मुक्तदर तबकात जो होते हैं,
ठीक है, द पावर्स दैट बी, इंग्लिश में कहा जाता है द पावर्स दैट बी, यानी वो जिनके हाथों में ताकत होती है, वो कभी पसंद नहीं करते कि इस्लाम कौम की जिंदगी में आ जाए, वो हमेशा इसकी मुखालफत करते हैं। जब भी कोई नबी आया है उस कौम के सरदारों ने अल्लाह के दीन की मुखालफत की है, ठीक है। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है सूरह अनआम में, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا, और इसी तरह बनाए हमने हर करिए में, हर बस्ती में उसके बड़े जो मुजरिम थे لِيَمْكُرُوا فِيهَا, ताकि उसमें चालबाजियां करें, तरह तरह की चालें चलें, मकर करें। वमा यमकुरूना इल्ला बिअन्फुसिहिम वमा यशुरून, अब हमारे वतन अजीज को ले लें, पूरी दुनिया के तमाम ममालिक में से कोई एक उठा लें, ये आयत उस पर अप्लाई होती है हर जगह तकरीबन, इल्ला माशाल्लाह हर जगह ये मामला, ये आम मामला है ना, अल्लाह पाक ने कुरान में फरमा दिया इल्ला माशाल्लाह, कोई होंगे अच्छे भी इंशाल्लाह, लेकिन अक्सरियत ऐसी है। पाकिस्तान में तो बिल्कुल शुरू से लेकर तकरीबन शुरू से आज तक ये मामला रहा है ना, वतन अजीज की बात हम मिसाल लेते हैं तो वमा यमकुरूना इल्ला बिअन्फुसिहिम, हालांकि वो अपनी जात के ऊपर ही चाले चलते हैं लेकिन वो समझते नहीं है, यानी वो हकीकतन जो मक्कारियां करते हैं उसका नुकसान असल में किसको होगा, उनको खुद को, दूसरे इंसानों को तो जो कर रहे हैं असल नुकसान अपना करेंगे। वमा यशुरून, वो इसको समझते नहीं है। तो ये समझ लीजिए कि अब सरदारों ने कहा नू तू क्या कर रहा है, तो बिल्कुल गुमराह हो गया। अब हमारे आज की जबान में कहेंगे अरे भाई ये तू किन चक्करों में पड़ गया है, हलाल हराम, ओ भाई इसकी क्या तुकबंदी है, ठीक है, ऐश करो, मौजे मारो, मजे करो, ये तू कहां से ये रंग में भंग डालने आ गया है, ये ना करो वो ना करो, ये हलाल है वो हराम है। ओ भाई दुनिया चांद पे चली गई है, अब ये बातें अच्छी नहीं लगती, ये बातें हम रोज सुनते हैं, आप किसी से बात करेंगे तो आगे से ही सुनने को मिलता है, ओ भाई ये तू गलत तरफ निकल गया, इसको देखो ये अच्छा भला बंदा था, ये बिल्कुल खिसक गया है, वो कहेंगे खिसक गया बेचारा, वो जलाल मुबीन और क्या है कि तू खिसक गया यार, तेरा दिमाग तेरा ज़हनी तवाज़ुन कुछ खराब हो गया है, ये बातें करने वाली हैं कोई, चल मजे कर, ऐश कर और तरक्की कर, ठीक है। तो हमने पढ़ा था कि उनकी जमीन बेहद सरसब्ज शादाब थी, उनके बड़े ऐश और मजे थे, तो अब क्या तू हमारा जो है ना ऐश खराब करने आ गया, ये तो बिल्कुल मौलवी लहू लुहान है, ये तरह तरह के मुहावरे जात किए मन लोगों ने, ये मौलवी जो है ना ये बड़ा सख्त है, डराने की बातें करता रहता आके, तो यार कोई अच्छी बातें करा करो। नूह अलैहि सलाम को भी यही कहते थे, नूह अलैहि सलाम बेचारे डराते थे और भी बातें करते थे लेकिन डराते भी थे। तो देखें अब कौम ने इनको ये आगे से ये कहा, अच्छा ये मैं आपसे अर्ज कर दूं कि क्यों ये जो अकाबिर मुजरिमीन हैं, जो काल अल मला है, ये क्यों है। होता ये है कि जब कौम के बड़े जैसे पाकिस्तान है, हमारा वतन अजीज है, अगर अल्लाह का दीन वहां आ जाए तो सबसे पहले अदल और इंसाफ आएगा, और बड़े छोटे का जो कुछ लोगों ने कुछ दूसरे लोगों को अपना गुलाम बनाया हुआ है, और कुछ लोगों ने कुछ बड़ों ने कुछ बेचारे छोटों के अब हकूक गसब किए हुए होते हैं, ठीक है, ताकतवरों ने कमजोरों को अपने ताबे किया हुआ होता है, ठीक है, जो हकूक अल्लाह ने सब इंसानों के लिए रखे हैं उन हकूक को अपने लिए वो खा रहे होते हैं, अपने लिए मखसूस कर लेते हैं और लोगों को नहीं देते हैं, लोगों के साथ ज्यादती और जुल्म करते हैं, ठीक है। इसको कुरान पाक फरमाते हैं बगयम बैनहुम, आपस में ज्यादती करने के लिए, ताकि दूसरों के ऊपर ज्यादती करें, ज्यादतियाँ करते हैं और खूब माल दौलत इकट्ठा करते हैं, खूब ऐशरत करते हैं और छोटों पर जुल्म करते हैं, ठीक है, जिसे हम आज के दौर में कहते हैं ना कि स्विस अकाउंट्स और ऑफशोर अकाउंट्स होते हैं, उनके बिलियंस और बिलियंस उनके निकलते हैं, उसमें से पैसे खूब पैसे जमा करते हैं और खूब ऐशरत करते हैं, खूब मजे करते हैं, और आम लोगों बेचारों को साफ पानी पीने को मैसर नहीं होता, और इसके अलावा बेशुमार बेहियाइयों के और बुराइयों के काम करते हैं। यानी आपको मालूम होगा कि अफ्रीका के एक मुल्क के जो एक सदर मोहतरम थे, उनके ऑफशोर अकाउंट्स में 130 बिलियन डॉलर का हिसाब लगाया गया था, 130 to 140 बिलियन डॉलर्स, ठीक है, इस इतने पैसों से तो पाकिस्तान की मेरा ख्याल कई साल मुल्क चल जाए, 140 बिलियन डॉलर्स। और एक और साहब थे अफ्रीका में ही, वो भी हुक्मरान थे, उनके घर से 23 बिलियन डॉलर निकले थे, कितने कैश में 23 बिलियन डॉलर निकला था कैश, वो भी तो अपने अवाम की फलाह के लिए इसको इस्तेमाल कर कहाँ छुपा के रखा हुआ है।
उसके काम भी नहीं आया, ये दोनों पैसे उनके काम ही आए बाय द वे, लेकिन ये लालच है। फिर एक तीसरे साहब थे अपने मुल्क से, ये मेरे सच्चे किस्से हैं सारे, ये आज से सिर्फ 8-9 साल पुराने किस्से हैं, पुरानी बात नहीं है। वो अपने मुल्क से भागे, फरार होना पड़ा उन्हें, इनकलाब आया उनके मुल्क में, ये भी अफ्रीका का एक मुल्क है, ये सब सब जगह ऐसे ही है, लेकिन ये अफ्रीका का एक मुल्क है। वो चलते वक्त उनकी बेगम साहबा ने अपने हवाई जहाज में ये तो 1.5 टन सोना रखा, 1.5 किलो नहीं, 150 ग्राम भी नहीं, हम तो 150 ग्राम की भी इस्तात नहीं रखते, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है, लेकिन 1.5 टन सोना रखा, न मन भी नहीं, मन से भी ज्यादा, ठीक है। ये मुझे अगली दफा बताइएगा कि 1 टन में कितने मन होते हैं, ठीक है, 1 टन में गालिबन 1000 शेर होता है, 1500 किलो, 1.5 टन, 1500 किलोग्राम सोना उन्होंने उस अल्लाह की बंदी ने, अगर अल्लाह करे वो अल्लाह की बंदी हो तो उसने वो रखा था, ठीक है, बेगम साहबा ने, सदर मोहतरम की बेगम साहबा ने। तो चाहते क्या हो यार तुम, तुमने मरना नहीं है, कब्र में नहीं जाना, तो वो यही चाहते हैं, ये इस तरह लोगों को लूट खसूट करते हैं, और उन्होंने उन्होंने इस तरह लोगों को लूटा हुआ होता है। टाइम है हमारे पास, मेरा ख्याल टाइम हो गया, अच्छा बहरहाल मैं ये यहीं पे ख़त्म करता हूँ कि जो कौम के बड़े हैं काल अलमला, और आपको शायद याद हो कि कुरान पाक के जो 9वां सिपारा है उसका उसका उनवान यही है काल अलमला, उसका नाम वैसे शुरू होता है काल अलमला, तो ये कुरान पाक में आता है इसीलिए कि उनके दुनियावी मफादात पर ज़र्ब लगती है। अल्लाह पाक नहीं चाहता भाई कि कोई लोग जो है ज़ालिम और गासिब बन जाए, और कुछ बेचारे छोटे और हकीर बने हों, और बड़े छोटों पर और ताकतवर कमज़ोरों पर जुल्म कर रहे हों, ठीक है, अल्लाह पाक ये नहीं चाहता। अल्लाह पाक चाहते हैं सब के दरमियान अदल और इंसाफ हो, और वो इन शयातीन को कभी वारा नहीं खाता, ठीक है, ये इसको अच्छी तरह समझ लीजिए, ये हमेशा कौम का रिस्पॉन्स रहा है। दूसरी जगह आता है वकालू मजनून, और कहा ये पागल है, कहा ये पागल है, तू पागल है, नू नाउज बिल्ला अस्तग़फिरुल्लाह, तू पागल है, वस दुजर, और उसको बुरी तरह झिड़का गया, उसको बहुत बुरी तरह झिड़का गया, वो आगे भी हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह कैसे झिड़का गया, लेकिन उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया गया। जब उनको कहा गया कि तू गुमराही में पड़ा हुआ है, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया या कौमी लई सबी दलालतुन, मैं गुमराही में नहीं हूँ। नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब में कोई गालिम दी, ये नहीं कहा कि अंतुम दलालतुन, और तुम ही हो गए गुमराह, और मुझे पागल कहा, तू मुझसे बड़ा पागल है, ऐसे क्यों नहीं कहा नूह अलैहिस्सलाम ने, हम तो ऐसे कहते हैं, है ना, हमें कोई कहे तो हम आगे से ऐसे कहते हैं। तो नूह अलैहि सलाम ने बड़ी मतानत से सबर के साथ जवाब दिया या कौमी लई सभी दलाला, ए मेरी कौम मैं गुमराही में नहीं पड़ा हुआ, वला किन्नी रसूल मिन रब्बिल आलमीन, बल्कि मैं रब्बुल आलमीन का भेजा हुआ रसूल हूँ, ठीक है, उबल्लिगुकुम रिसालात रब्बी, मैं पहुँचाता हूँ तुम्हें अपने रब के पैगाम, ठीक है, अपने रब के जो पैगाम आते हैं वो मैं तुम्हें पहुँचाता हूँ, वह आलम मिनल्लाह मा ला तअलमून, और अल्लाह की तरफ से वो बातें जानता हूँ जो तुम लोग नहीं जानते, यानी अल्लाह ने मुझे इल्म दिया है, उस इल्म को और वो अहकामात को आपको पहुँचा रहा हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, मैं गुमराह नहीं हूँ, बस इतनी बात उन्होंने कही, ठीक है, आगे से गालम गलोच नहीं की उन्होंने कि भाई ये क्या बात हुई। तो ये अंबिया का तरीका है, जवाब में गाली नहीं देते, जवाब में बदतमीजी नहीं करते। फिर नूह अलैहि सलाम ने एक और बात की उनसे कि फ़ैन तवल्लै तुम फमा सअल्तुकुम मिन अजर इन अजरिया इल्ला अल्लाह, कि ये भी तो देखो कि मेरा कोई ज़ाती मफाद नहीं है इससे, मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांग रहा हूँ, कोई तनख्वाह नहीं मांग रहा हूँ, ये नहीं कह रहा हूँ कि मुझे पैसे दो, ठीक है। देखें इसकी मिसाल है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, सारे आप 10 साल आपने एक हुकूमत पर हुक्मरानी की, एक रियासत पर हुक्मरानी की, ऐसे ही है ना, एक पैसा नहीं बचाया, कोई जायदाद नहीं बनाई, जो उनको एक एक बाग फिदा अता हुआ जाते हुए अपनी औलाद को उसकी विरासत से भी महरूम कर दिया, ना सिर्फ अपनी औलाद को अपने पूरे ख़ानदान को बनू हाशिम को महरूम कर दिया कि इनको कोई ज़कात नहीं दे सकता, कोई सदक़ात कबूल नहीं करेंगे, अगर ना करते तो सारे लखपति हो जाते, करोड़पति होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कभी हमेशा फाके किए और बहुत ही हैंड टू माउथ जिसे कहते हैं गुजारा किया, सबसे निचले तरीके से गुजारा फरमाया, ऐसे ही है ना, पूरी ज़िंदगी इंतहाई सादगी से गुजारी, कोई महल नहीं बनाया, कोई स्विस बैंक अकाउंट्स में कोई अकाउंट नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कोई नहीं रखा, ये नहीं हुआ कि जी कि इनके छुपे हुए बहुत बड़े बड़े खजाने थे, उस वक्त भी ये काम करते थे। हमने पढ़ा था कि खैबर के जो यहूदी थे
उनमें जो उनके बाद बड़े सरदार थे, एक बड़ा सरदार था, उसने एक दूर मैदान में अपना खजाना छुपा के रखा हुआ था। ये स्विस अकाउंट्स आज नहीं याद हो रहे, जब से इंसान है तब से इस किस्म की खबासें चल रही हैं। उस जमाने में वो था, आज ये है, समझ रहे, याद है ना वो किस्सा कि एक दूर के मैदान में उसने अपना खजाना गाड़ा था। बदबख्त इस तरह के काम वो करते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी उम्र पैसा ना बनाया ना जमा किया, और जो आता था वो आगे खर्च दूसरों पर खर्च कर देते थे। बुनियादी तरीन ज़रूरतें भी अपनी कई दफ़ा आपने नहीं पूरी की, ठीक है, ये हाल है, और अपनी औलाद को भी उससे महरूम कर दिया। तो अंबिया की यही सीरत है कि अंबिया जो है वो माल कमाने में दिलचस्पी नहीं रखते बेचारे। अंबिया नहीं चाहते कि जी मेरे बड़े बड़े जो है ना खूब महलात खड़े हों। तो तुम देखो, मैं तो तुमसे कुछ नहीं चाह रहा हूँ, मैं सिर्फ चाहता हूँ कि तुम्हारा भला हो जाए, दुनिया आखिरत में नुकसान ना हो जाए। अच्छा, फिर नूह अलैहि सलाम ने अपने कौम को कहा, फ़कुल तस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा। उन्होंने कहा भी तुम इस्तग़फ़ार करो, अगर तुम इस्तग़फ़ार करोगे अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, तुम इतने सालों से गुनाह कर रहे हो, शिर्क कर रहे हो, जुल्म कर रहे हो, ये सब अल्लाह पाक माफ़ कर देगा, ठीक है, ये सब अल्लाह सुबहानहु व तआला माफ़ कर देगा। न सिर्फ माफ़ करेगा, युरसिलुस्समा अलैकुम मिदरारा, तुम्हारे ऊपर खूब बारिशें बरसाएगा, व युमदिदकुम बि अमवालिम व बनीना, और तुम्हें बहुत माल अता फरमाएगा और औलाद देगा, व यजअल लकुम जन्नातिम व यजअल लकुम अनहारा, और तुम्हारे लिए बागात बनाएगा और नहरें जारी कर फरमाएगा। यानी दुनिया में भी तुम्हें अल्लाह बहुत माल देगा, बहुत सी आसाइशें, बहुत से फ़ायदे देगा, अगर तुम अल्लाह को मानने वाले बनोगे। लोग ये समझते हैं कि हम अल्लाह की मान लेंगे तो ज़िंदगी बड़ी दुश्वार हो जाएगी, ठीक है, अगर इस्लाम पे चलेंगे तो बड़ा मुश्किल, ये ना करो वो ना करो, ये हलाल वो हराम, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है, जो अल्लाह की फरमाबरदारी करते हैं तो उनको अल्लाह पाक अपनी तरफ से नियमते अता फरमाते, ये बात नूह अलैहि सलाम फरमा रहे हैं। अच्छा, आगे नूह अलैहि सलाम फरमाते हैं, मा लकुम ला तरजून लिल्लाह वकारा, तुम अल्लाह से किसी वक़ार की तवक्को क्यों नहीं करते। असल में इसके पीछे बड़ा एक किस्सा है। हमेशा इंसान ने यह समझा है कि अगर अव्वल तो कोई खुदा हो या ना हो, चलो होगा खुदा होगा, लेकिन बहरहाल उसका हमारी ज़िंदगी से कोई वास्ता नहीं है, खुदा का हमारी ज़िंदगी से कोई ख़ास वास्ता नहीं है, ठीक है। उसने एक दफ़ा ज़मीन बनाई है और अब वो फारग बैठा है अपने तख्त पे। तो मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ कि एक शख्स था, उसका नाम था अरस्तू, जिसको इंग्लिश में कहते हैं एरिस्टोटल। अरस्तू ने यह आइडिया पेश किया, पहले से भी यही आइडिया चल रहा था। अरस्तू ने इस आइडिया को अल्फाज का जामा पहनाया कि गॉड इज द प्राइम मूवर, खुदा वो है जिसने पहली दफा पूरी कायनात को बना के हरकत दे दी है, अब उसका कोई ताल्लुक कायनात से नहीं है, यह अरस्तू का नजरिया कहलाता है, ठीक है। अच्छा, अरस्तू के बारे में एक इंग्लिश राइटर है, यानी एक बंदा है, उसका नाम है विल ड्यूरां, उसने किताब लिखी द स्टोरी ऑफ फिलोसफी। उसमें वो लिखता है कि किसी और बारे में, अब इस आइडिया के बारे में नहीं, वैसे लिखता है, अरस्तू की खास खसूसियत ये कि उसने दुनिया के हर मामले में ना, साइंस में, बायोलॉजी में, फिजिक्स में, हर चीज़ में उसने इजहार ख्याल किया, हर चीज़ के बारे में एक थ्योरी पेश की है। ये अरस्तू की खासियत है कि सियासत में, माशियात में, मुआशरत में, हर चीज़ में अरस्तू ने जनाब ख्याल पेश किए, ठीक है, हत्ता के तिब में भी उसने बड़े ख्याल, हर चीज़ में, इंजीनियरिंग में, हर चीज़ में जनाब अरस्तू भाई ने ख्याल पेश किए, और हर चीज़ में उसके कोई आइडिया, बड़ा वसीउल, जैसे कहते ना वो, चीज़ों पर उसने अपने नज़रियात पेश किए। हत्ता के अरस्तू का क्या कहना था कि मर्दों के 32 दांत होते हैं और औरतों के 28 दांत होते हैं, ठीक है। तो वो विल ड्यूरां लिखता है कि भाई अगर और कोई बात ही थी तो तू गिन लेता एक दफा, ठीक है, औरतों के 32 दांत होते हैं। उस बेवकूफ ने कहा कि मर्दों के दांत 32 हैं, औरतों के 28 हैं। तो ये अरस्तू की खासियत यह है कि दुनिया के हर मामले में उसने इजहार ख्याल किया है और हर मामले में तकरीबन वो गलत है, उसकी कोई एक भी थ्योरी से ठीक नहीं निकली कभी, ये उसका खास इम्तियाज उसको हासिल है उसको। तो ये जो उसका आइडिया है गॉड इज द प्राइम मूवर, ये भी उस कदर अहमकाना ही है जितने के बाकी उसके आइडियाज, जिस तरह उसने कहा कि औरतों के 28 दांत होते हैं, ठीक है, तो गिन लेता भाई, गौर से गिनता क्यों नहीं है, ऐसी आइडिया पेश कर दिया, विच मीन्स कि शायद सोच में कमी थी, बस अपनी जो है ना, शायद अपना तकबर जाता था कि हर मामले में बोलना जरूर है, ठीक है, और गलत ही बोलना है। तो ये अरस्तू भाई का जो आइडिया था, ये तमाम कुफार का, ये आज के कुफार का भी यही आइडिया है, जो लोग ईसाई हैं, यहूदी हैं,
वो खुदा को बस इतना ही मानते हैं जो मानते हैं कि हाँ है खुदा, लेकिन अब हमारी जिंदगी में उसका कोई रोल नहीं है। तो नूह अलैहि सलाम फरमाते हैं तुम अल्लाह से किसी वकार की तवक्को नहीं करते, यानी अल्लाह से तुम्हें डर नहीं आता कि अल्लाह को तुम इस काबिल नहीं समझते कि तुम्हारे तुम्हें वो समझाए कि तुम क्या करो। अल्लाह ताला ऐसे नऊज़ बिल्लाह बना के गाफिल हो गया, ऐसा कोई फजूल हस्ती है नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ऐसा नहीं है, ये मत समझो। अल्लाह सुभान व तआला ने बनाया है और वह पूरी तरह बाखबर है और उसको जाके हिसाब देना है। गाफिल नहीं, कहीं नऊज़ बिल्लाह सो नहीं गया, अल्लाह ताला को ना नींद आती है ना ऊँग आती है, ठीक है, ये समझ लें। इसीलिए नूह अलैहि सलाम फरमा रहे मा लकुम ला तरजून लिल्लाह वकारा। तो इससे आगे इंशाअल्लाह अगली दफ़ा पढ़ेंगे। अल्लाह सुबहान व तआला हमें अम्बिया अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारक को पढ़ने समझने उस पर अमल करने और उसको आगे फैलाने की तौफीक अता फरमाए और रोज़े क़यामत जन्नतुल फिरदौस में आला इल्लियीन में अम्बिया अलैहिस्सलाम का साथ नसीब फरमाए। इंशाअल्लाह आगे पढ़ेंगे इसके बाद। अल्लाह पाक हमारा बैठना कबूल फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूब।